अस्सलाम वालेकुम। ये जो आपके सामने पीसीबी पड़ी है ये होती है अल्ट्रॉन बोलते हैं इसे मैकेनिक लोग, लेकिन ये पैल में, डॉलस में, कैनवर्ड में, चेंगोंगरूबा में और बहुत ज़्यादा जो मैकेनिक है कंपनी हैं ये इस्तेमाल करती हैं और बहुत से मैकेनिकों को इसका पता है। तो इसमें अब एक एरर आएगा आता है, उसमें आम एरर आता है, लेकिन ये एरर चलने के कुछ टाइम बाद आता है, फौरन नहीं आता। ये भी मसला है इसमें। इस एरर में F4 के एरर में जाती है ये, लेकिन कुछ टाइम चलेगी, कूलिंग होगी तो बात 15 मिनट भी चल सकती है, 10 मिनट, 8 मिनट, 7 मिनट। फिर F4 का एरर आता है, फौरन भी आ सकता है लेकिन ठहर के भी आता है। तो इस कंडीशन में होता क्या है, ये डिस्चार्ज टेम्परेचर सेंसर इसे बोलते हैं, जो कि कंप्रेसर की डिस्चार्ज ट्यूब के ऊपर नस्ब होता है, ऐसे पाइप के ऊपर ये इस तरह लगा होता है। तो ये इसमें क्लिप लगा होता है, ये इस तरह उसके साथ ऐसे ये लग जाता है। इसमें ये होता है कि ये उतर भी सकता है या ये दूर होता है, नज़दीक हो सकता है, इससे भी ये थोड़ा बहुत फर्क आ जाता है लेकिन कम। तो अब मसला ये है कि हमने इसमें ये जो एरर आता है, इसका मेन चीज़ ये होती है कि आप सबसे पहले ये देखते हैं कि इसमें अक्सर ये चीज़ होगी कि यहाँ से ये मेल्ट हुआ हुआ आपको नज़र आएगा। यहाँ से ये देखें, अगर ये मेल्ट हुआ हो तो आपको ज़ाहिर पता चल सकता है कि ये हमारा डैमेज हो चुका है, तो आप इसको चेंज कर दें। ये 50K का होता है, लेकिन 50K ये किस तरह चेक होगा? अगर चेंज करने से भी ये एरर रिमूव नहीं होता तो फिर आपने ये क्या करना है? फिर आपने ये करना है कि ये हमारा चैनल है यूट्यूब पे, बाबर इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से है, बाबर HVACR के नाम से है। आप यहाँ पे जाएं, सर्च करें और यहाँ आप देख सकते हैं कि इसको अब हम किस तरह रिमूव करेंगे, किस तरह रिपेयर करेंगे, कौन कौन चीज़ है जो इस तरह आप चेक करेंगे। ठीक है जी, ये हमारा चैनल है तो आप इस पे विजिट कर सकते हैं। तो अगर आपका ये नहीं पता इसको किस तरह रिपेयर करना है, कौन सी चीज़ कैसे है, तो अब इसका हल ये है कि आपने हमें इस पे कॉल करनी है। तो आपको हम एक यूट्यूब चैनल हमारा है, उस पर पूरा सर्च की हुई है, हमने हर चीज़ बनाई हुई है, जो फ्री ऑफ कास्ट कोर्स हम देते हैं। तो वो आप ले सकते हैं हमसे, फ्री ऑफ कास्ट है, उस कोर्स के कोई पैसे नहीं, कोई फीस, सिर्फ जस्ट कॉल करें तो मैं आपको कोर्स सेंड कर दूंगा। वो आपने देखना है, देख के आप इस पीसीबी का मुकम्मल पीसीबी जो भी हो उसका आप काम सीख सकते हैं। तो उम्मीद है कि कुछ ना कुछ समझ आई होगी, कुछ ना कुछ समझाने की कोशिश की है मैंने इसी में भी। तो इसके साथ शुक्रिया जी, खुदा हाफिज, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको पता है कि बाबर इलेक्ट्रॉनिक्स से मैं बात कर रहा हूँ और अरसा दराज से मैं पीसीबी के काम से हम रिलेटेड हैं। और ये देख ले कि ये जो हम आज का दौर आ गया है, हर मैकेनिक भाई हमारा जो फ्रिज एसी के काम से रिलेटेड है, काम कर रहा है HVACR का, उसमें मसला ये अब आ गया उनको कि जब को किसी एसी में कोई एरर आ गया, कोई फ्रिज में आ गया, कोई मसला मसाइल हुआ, तो उनको मेन चीज़ है निकाल के पीसीबी किसी के पास लेके जानी पड़ती है। उससे वो टाइम का ज़्या होता है और पैसों का भी, वक्त भी, कस्टमर भी खराब होता है। तो मैंने ये सिलसिला शुरू किया है, जो हमारी ऑनलाइन क्लासेस है, हम उसकी रिकॉर्डिंग वगैरह जो पूरा काम है जो फ्री ऑफ कास्ट हम दे रहे हैं आपको, उसकी कोई फीस नहीं है, किसी तरह का किसी से कोई चार्ज नहीं है, तो वो आप ले सकते हैं। हमें इसका बेनिफिट आपको ये है कि एक तो ये है कि हम जो काम करते हैं, जो काम सिखाते हैं, हमारे पास पूरा पार्ट्स हर चीज मौजूद होती है। और जो इसकी ऑनलाइन क्लास के लिए ये जरूरी रिक्वायरमेंट होती है जो चीजों की, ये डायग्राम वगैरह होते हैं, ये प्रिंटर पे हम जो है स्टूडेंट को ये देख सकते हैं, ये चीजें हम निकाल के ये वाली चीजें जो है ये प्रोवाइड करते हैं, देख ले हर चीज होती है। इसका मेन चीज ये फायदा होता है इसका कि हमारे यहाँ हर कुछ पूरा होता है, लेकिन हम आपको फ्री ऑफ कास्ट दे रहे हैं, कोई इसकी फीस नहीं रखी, कोई कुछ नहीं रखा। तो ये सारा मुकम्मल पार्ट्स हर चीज हमारे पास अवेलेबल है, इसलिए काम का अच्छी तरह काम होता है यहाँ हमारी वर्कशॉप पे। तो मेन चीज ये है कि अगर ये आप कोर्स ले लेंगे, है फ्री कोर्स है, कोई इसकी फीस नहीं है, कोई हमें इसका कोई मफाद कोई फायदा नहीं है। इसका आपको फायदा ये है कि अगर आप ये कोर्स हमसे ले लेते हैं, और लेने का तरीका ये है कि आपने हमें इस नंबर पे फोन करना है, इस पे फोन करना है, इस पे व्हाट्सएप पे कोई मैसेज, कोई फोन, कोई कॉल नहीं, व्हाट्सएप का कोई यूज नहीं, इस पे कॉल करें, कॉल करके हमसे ये कोर्स ले लें। और अगली जो सिलसिला है कि हम इसमें जो आपको मेन चीज है, जो हमारा इसमें
सबसे अच्छी चीज है कि हम इस कैमरे जो ये देख लें, ये कैमरे हमारे पास जो पड़े हैं, ये कैमरे बहुत ही ये लेटेस्ट कैमरे होते हैं। इन पे हम जो है एडवांस इसमें टेक्नोलॉजी है इन कैमरों में, इससे हम रिकॉर्डिंग आपको करके देते हैं। इसका फायदा ये होता है कि ब्लर नहीं होता। कोई चीज ये है कि हर चीज आपको कंफर्म, हर चीज डायग्राम अच्छे तरीके से नजर आता है। और इसका ये फायदा है क्योंकि ये इसलिए ये नहीं होता कि मोबाइलों पे आप बनाए वीडियो, मोबाइल में बना गए ब्लर हो जाए या वो समझना उसका क्या फायदा उसका। इसलिए हमारी क्वालिटी बेहतर है, आप लें, फ्री ऑफ कास्ट है, कोई फीस नहीं। फिर भी ना समझ आए कोई मसला हो तो हमें फोन पे आप राब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया जी, खुदा हाफिज।